Namaskar. Welcome to Plantonet, the plant planet. Now you can visit us on plantonet.com. वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन। सुबह से बहुत सारा काम हो चुका है। ये मैंने एक लैपटॉप इधर दूसरा लैपटॉप उधर लगा के यहाँ पे हमारा ये सीसीटीवी का इंटरनेट कनेक्शन है, सीसीटीवी कैमरा, इसके वीडियोस आप देख सकते हैं यहाँ पे आ रहे हैं। केबल्स ऐसे कनेक्ट करके वहाँ से निकाले हैं हमने और अभी पावर जनरेशन हो रहा है। 13.53 वोल्ट्स बैटरी के वोल्टेज है और 37 एम्प्स यहाँ से आ रहे हैं। इसको भी सीधा रख लेंगे तो 40 एम्पियर के करीब आना चालू हो जाएगा। पैनल सभी हम सीधा करेंगे। बोला दोनों पैनल सभी ऐसे रख लिए। इसको ऐसे रखने के बाद पावर जनरेशन कितना हो रहा है, थोड़ा कम हुआ है क्योंकि शेड था। 13 वोल्ट 23.7 एम्पियर, ये धीरे धीरे बढ़ेगा 28। अभी 28.8 एम्पियर आ रहा है। जब ये लेफ्ट साइड को फेस कर रहा था, ईस्ट साइड को, तो ज़्यादा करंट जनरेट हो रहा था। अभी थोड़ा सा कम जनरेट हो रहा है। 13 इंटू 30 390, करीब 400 वाट का पावर जनरेशन हो रहा है। तो जैसे ही सूरज ऊपर आना चालू हो जाएगा, पावर जनरेशन इसमें से बढ़ जाएगा। और इस कॉर्नर में अभी इस वाले का छांव यहाँ पे गिर रहा है। इसका छांव अगर यहाँ पे पड़ेगा, धूप ना आए, तो ये पैनल का जो जनरेशन है वो अफेक्ट होता है। तो वो छांव की वजह से देख सकते हैं जो 28-29 एम्पियर्स हो रहा था, अभी ये 30-31-32 तक जा रहा है। ये एक काम हो गया। फिर हम आज सारा सामान यहाँ पे निकाल के इसको सॉर्टिंग करेंगे। ममता अभी चिकन बना रही है। चिकन टिक्का दिखा दे, बन रहा है। इसको हम एकदम नरम आंच पे इसे धीरे धीरे होने के लिए छोड़ देंगे, वो होता रहेगा। और हमारा पंप चालू है, मौसी वहाँ पे पानी डाल रही है और इस तरफ फिर मोरिंगा में पानी देंगे। जब तक हमारा ड्रिप इरिगेशन सिस्टम नहीं हो जाता, उसको बहुत जल्दी करना पड़ेगा। और उसके बाद ड्रिप एक बार हो जाए तो हमारा मैनुअली वाटरिंग जो कर रही है हमारे कोकोपीट बफरिंग के लिए, तो मैनुअल वाटरिंग का झमेला खत्म हो जाएगा। ये ईंटें उठा के आज सब क्लीन किया और नीचे रेत डाला ताकि यहाँ से जो पानी आएगा वो बह के आराम से चला जाएगा, फिल्टर टाइप होके यहाँ पे जमा नहीं होगा और स्मेल नहीं आएगा। चलिए बाकी काम करते हैं। କାଠ କାମର ଜିନିଷ ଅଲଗା, ସବୁ ଜିନିଷ ଗୁଡାକ ଆମକୁ ଅଲଗା ଅଲଗା କରିକି କରିବାକୁ ପଡିବ। ये हमारा घास काटने का जुगाड़ जुगाड़ नहीं है, यहाँ पर टूल मिलता है बकायदा।
अच्छा बस पूरा मोबिल अच्छी तुम घरे खाई आस छोटे बोतल नहीं से कौन पूरा मोबाइल पकईदे पूरा मोबाइल भल मोबाइल पकईदे मोबाइल कि आने पड़ो आम जो मोबाइल अच्छी हमारे पास जितने वॉशेस थे इसमें हमने डाल दिया कंटा गुड़ाक रखिए हमरा जो केरोसिन कंटा था से कौट था पहला गोटे बोतल रख इसमें डिस्टिल्ड वाटर है बैटरी के लिए ये मैंने लिख दिया ये जो टेप्स हैं मास्किंग टेप्स ये यूज़ करके हम लेबल कर सकते हैं सारा सामान ममता वहाँ पे पानी दे रही है मौसी भी यहाँ पे पानी डाल रही है आज हमने ऐसे बीच में बकेट रख के ये अपना ड्रम 200 लीटर का ड्रम रख के इसमें पानी भर दिया था और यहाँ से लेके हर जगह दे दिए अभी इस पाइप को हम यहाँ से खोल दिए हैं ये पाइप हम डायरेक्टली लगाएंगे टैंक में क्योंकि वहाँ पे जो पतला वाला पाइप लगा है उससे प्रेशर नहीं आ रहा है बहुत टाइम ले रहा है और इस पर हम वो वाला ब्लू पाइप लगा के देखेंगे कि कैसा प्रेशर आ रहा है फ़िलहाल अभी पानी छोड़ा है यहाँ पे ये पूरा जगह जो है ये पूरी की पूरी जगह इरिगेट हो जाएगा चलिए चलते हैं ये ऐसे सोलर पावर पे 0.5 HP का जो पंप है इतना पंप कर रहा है ये हाई फ्लो नहीं है सेल्फ प्राइमिंग है इसलिए थोड़ा स्लो है बुल खुल दिया यहाँ से 1 इंच का पाइप रिड्यूस होके 1/2 इंच का पाइप लगा है जो कि उतना थ्रूपुट नहीं दे रहा है तो इसको हम लगाएंगे वहाँ पे और देखेंगे फिलहाल ये खोल देंगे स्क्रू ड्राइवर टिके मुड़ी मुड़ी बाहर करो डांड पटू अभी हमने ये 1 इंच से 1/2 इंच रिड्यूसर लगाया तो देख रहे हैं कि कितना प्रेशर आ रहा है कितना पानी आ रहा है थोड़ा लग रहा है जैसे थोड़ा कम हो गया होगा यहाँ से ऐसे वहाँ तक पानी का प्रेशर मतलब हमारा जो मोटर है वो उतना प्रेशर जनरेट कर रहा है
अभी इस पाइप का भी प्रेशर बढ़ गया है क्योंकि हमने अभी 1 इंच का पाइप लगा दिया इसमें। अभी ममता यहाँ पे पानी डाल रही है। यहाँ पे जितने भी टेबल रोज़ है वो हम लगा देंगे। मरून कलर में है और बाकी कलर्स का जो है वो भी लगाएंगे। फिलहाल ये सब यहाँ पे लगा देंगे। और टिके पाखक लगा एपटे पानीटा रोज ना ये जो दी धारे पानी जोड़े जाउची एक लेफ्ट और राइट साइड लगे दबा लगे देले से पानी पाई के आगे बढ़ी जीवो बंचे जीवो तापरे हम ताकू छिंडी के पुणी भीतर लगे तो मन को पड़ले तार चेरा हो नथिले बाबा ये मन रे एपटे तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको गार्डनिंग और फार्मिंग रिलेटेड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखना पसंद है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन प्रेस करके ऑल सिलेक्ट करें ताकि आगे आने वाले सारे इंफॉर्मेटिव और यूजफुल वीडियोस के इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। फार्मिंग और गार्डनिंग में इंटरेस्टेड आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ हमारे वीडियो शेयर करें। टिल देन कीप वॉचिंग प्लांटोनेट द प्लांट प्लैनेट। नाउ यू कैन विजिट अस ऑन plantonet.com।